जी प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। जहाँ कहीं होंगे अल्लाह ताला की इज़्ज़ो अमान में होंगे। आज दोस्तों खिदमत में हाज़िर हूँ मले वकास गोट फार्म देरा गाजी खान से। 12 तारीख 2025 है, जुम्मा मुबारक का दिन है। आज आपको अपने देरे पे ऐसा लाट लेके आए इंतहाई और मुनासिब कीमत के अंदर, और हर तरह का, हर किस्म का, हर नस्ल का जानवर है, और रेट भी आपको इंतहाई और मुनासिब कीमत के अंदर मिलेगा। और दूसरे फार्मों से निस्बत से आपको मले वकास का 4 से 5 हज़ार रुपये जानवर सस्ता बनेगा। वो कैसे बनेगा मैं इंशाल्लाह ताला तस्वीरन एक एक चीज़ बताऊंगा। वीडियो मेरी मुकम्मल देखनी है। वीडियो मेरी पाकिस्तान से देख रहे हैं या पाकिस्तान से बाहर जो वर्दी मेरे पाकिस्तानी हैं उनके लिए भी ऑफ़र होगी, और कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। आप कार्गो मंगवा सकते हैं। खुद आके आप लाइव देखना चाहते हैं इंशाल्लाह ताला लाइव भी आपको जानवर मिलेंगे। और ये सारे अल्हम्दुलिल्लाह से आप शादी ब्याह के लिए लेना चाहते हैं या गोश्त के लिए लेना चाहते हैं या आप रखने के लिए लेना चाहते हैं। इनके अंदर मेल भी हैं और फीमेल भी हैं, और पूरा लाट आपको चला फिरा के भी दिखाऊंगा और एक एक जानवर भी आपको दिखाऊंगा। ये डबल डी के अंदर सेहतमंद जानवर है। ये हर इलाके में और हर शहर में, हर गाँव में ये पलने वाले। आपके पास ज़मीन रकबा है, उधर आप आसानी के साथ पाल सकते हैं। टोटल ये 32 जानवर है माशाल्लाह। और दूसरे फार्म से निस्बत से आपको मले वकास का 4 से 5 हज़ार रुपये जानवर सस्ता बनेगा। हफ्ते में 2 मरतबा ऐसे दिन आते हैं जहां आपको इतवार वाले दिन और जुम्मा मुबारक का ऐसा दिन आता है, बरकत वाला दिन, जहां आपको कार्गो फ्री मिलती है। और इस तरह के लाटों के हिसाब से जानवर आप परचेजें करना चाहते हैं ना, आप सीज़न लगाना चाहते हैं या अपने बच्चों का रोज़गार बनाना चाहते हैं, या यानी कि आपके पास हालात नहीं है, आप परेशान हैं यार आप किस तरह का कारोबार करें, तो हमारे हालात सीधे हों। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत है। और ये रिस्क रखें और पालें, केयर करें, मेहनत करें, इंशाल्लाह ताला आप कामयाब हो सकते हैं। तो आप कामयाब होना चाहते हैं ना, अपने बच्चों का रोज़गार अच्छा बनाना चाहते हैं, तो रिस्क हिलाल पालें। तो आप ये मेरे ख्याल में तो मेरे पास ये 35 जानवर हैं। तो ये आप नस्ल बढ़ाने के लिए लेना चाहते हैं। इनके अंदर 10 बकरे और जो 25 है ना वो बकरियाँ हैं, और बकरियां 2 दांत हैं, और पहले सुबह के अंदर हमने क्रॉस नहीं कराई, तो बकरे हमने छोड़े हुए हैं इस वजह से। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे पास हज़ारों की तादाद है। और जो दूसरा लाट है वो भी इस वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा, वो भी आपने मुकम्मल देखना है और तसल्ली के साथ देखना है। इंशाल्लाह ताला आपको मज़ा आएगा। और रेस के हिलाल आप भी पालना चाहते हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत है, भेड़ बकरी पालें, अपनी गुर्बत टालें। आप अल्हम्दुलिल्लाह से कारोबार इस तरह करना चाहते हैं, तो पाकिस्तान में जितना गोट फार्मिंग वाले हैं, तो यकीनन के साथ मैं कह रहा हूँ इस तरह के जानवर आपको कोई भी, और जो मैं आज रेट देने जा रहा हूँ, कोई इस तरह का जानवर या इस तरह का रेट देना पाकिस्तान को चैलेंज है। या किसी दोस्त लेना चाहते हैं ना इस तरह क्वालिटी वाले जानवर, तो आपको इंतहाई और मुनासिब कीमत के अंदर मिलेंगे। और इनका जो रेट देने जा रहा हूँ सिर्फ आपको फाइनल 22,500 के हिसाब से पूरा 35 का लाट मिलेगा। और 10 बकरे जो 25 नए बकरियाँ हैं वो भी साथ जाएंगे। तो आप इनके अंदर 1 या 2 अपनी मर्जी के साथ लेना चाहते हैं सदके के लिए, तो वो भी आपको मिल जाएगा। और कार्गो सर्विस पूरा पाकिस्तान में मौजूद है, आप कार्गो में मंगवा सकते हैं। खुद आके लाइव देखना चाहते हैं, इंशाल्लाह ताला आपको हर तरह का, हर नस्ल का, हर किस्म का जानवर लाइव मिलेगा। हमने चारा वगैरह डाला हुआ है, या दूसरा लाट आप चेक कर सकते हैं। ये सारे माशाल्लाह बकरे हैं, और इनके जो गोश्त है ना, कम से कम मेरे अंदाजे में साफ़ी जो गोश्त निकलेगा वो 12 किलो, 13 किलो, 14 किलो, 15 किलो। और मुख्तलिफ चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह से ये गर्मी सर्दी बर्दाश्त करते हैं। तो ये शादी ब्याह के लिए लेना चाहते हैं या आप गोचल के लिए लेना चाहते हैं, तो रखने के लिए जानवर लेना चाहते हैं, तो आपको ये रेट इंतहाई मुनासिब कीमत देने जा रहा हूँ दूसरी लाट का। ये दूसरा से जो लाट आ रहा है इनके अंदर 20 दाने हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह से ये चारा वगैरह जो हमारे ज़मीन रकबे होते हैं, सूखे घास वगैरह होते हैं, ये भी छाँव से खाते हैं। इस तरह के क्वालिटी वाले जानवर आप लेना चाहते हैं ना मुनासिब प्राइस के अंदर, नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। और 24 घंटे आप कार्गो मंगवाना चाहते हैं, कार्गो भी हो जाएगी। खुद आके लाइव देखना चाहते हैं तो आप लाइव भी देख सकते हैं। वीडियो कॉल पे देखना चाहते हैं तो वीडियो कॉल पे आपको दिखाऊंगा। और जानवर आप देख सकते हैं। इनका जो आपको आज रेट देने जा रहा हूँ दूसरी लाट का, तो इंशाल्लाह ताला इंतहाई मुनासिब होगा। पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्मिंग वाले हैं या जितना मंडियाँ लगती है ना, तो आपको मले वकास का रेट 4 से 5 हज़ार रुपये सस्ता बनेगा। वो कैसे बनेगा मैं आपको तस्वीरें बता देता हूँ। मैं खुद पालता हूँ, खुद मेहनत करता हूँ, इस वजह से आपको जानवर सस्ता देता हूँ। आप भी जानवर रखना चाहते हैं, कुर्बानी 2026 का सीज़न लगाना चाहते हैं, आप छाँव के लिए बकरियां रखना चाहते हैं या मुंदरी शीफ रखना चाहते हैं, या आप कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं, तो आप हज़ारों लगाएं तो लाखों कमाएं। तो आसानी के साथ आप लाखों रुपए का कारोबार कर सकते हैं। आपके पास 4 से 5 लाख पड़ा हुआ है, आप कहते हैं यार किस तरह का कारोबार करें, हमारे पास हालात नहीं है, हम परेशान हैं, तो किस तरह का बिजनेस करें तो हम भी कामयाब हो सकें। तो कामयाब होना चाहते हैं तो आप जानवर रखें।
जानवर में बहुत ही मुनाफा, बहुत ही कारोबार है। आप 4 महीने का सीजन लगाने ना, 6 महीने कुर्बानी पर बचे हैं। 2 महीने पहले सीजन के अलहमद से आप बेच देना तो कम से कम आप 50 लाख रुपए का माल लें तो कम से कम खर्चा निकाल के उसमें आप 30 लाख रुपए आप कमा सकते हैं। तो आप दूसरी कंट्री जाते हैं, उतना आप दूसरे लोगों की मजदूरी करते हैं ना, कम से कम 4 से 5 लाख कमाएंगे। वो इतना पैसा लगाते हैं, आप मेहनत भी करती हैं और दूसरी कंट्री जाते हैं, दूसरे लोगों की मजदूरी भी करते हैं। उतना ही घर बैठे कारोबार करें, अपने बच्चों को खुशहाल करें। इंशाल्लाह ताला आप भी कामयाब हो सकते हैं। और इनका जो आपको फिक्स रेट देने जा रहा हूँ, ये आपको फाइनल कमी पेशी के साथ, डिस्काउंट के साथ और 23,500 के हिसाब से पूरा 20 का लाट बनेगा। और ये इंशाल्लाह ताला ये सेट चाहिए, ये भी आपको मिल जाएगा। और चाहते हैं इस वक्त भाइयों से इजाज़त, और नेक्स्ट वीडियो मिलेगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।